ॐ सरस्वत्यै नमः अथ श्रीसरस्वती अष्टोत्तरशतनां स्तोत्रम् ॐ सरस्वतीमहाभद्रा महामायावरप्रदा श्रीप्रदा पद्मनिलया पद्माक्षी पदमाशी पद्रगा शिवाजुस्तकधता ज्ञान मुद्रमापरा कामिद्या महा महापातकनाशिनी महा मालिनी च महाभोगा महाभुजा महाभागा महोत्स महाकाली महापाशा महाकारा महाकुशा सीता विमला विश्वा वैष्णवी चंद्रिका चंद्रवदना चंद्रलेख विभूषिता सावित्री भूषिता दिव्यालभूषिताग्देवी वसुधा तीव्रा महाभद्रा महाबला भोगदा भारती भामा गोविंदा गोमती शिवा जटिला जटिलध्यवासा च चल विराजिता चंडिका वैष्णवी भ्राह्मी ब्रह्मज्ञनेकसाधना सौदा मिनी सुधा मूर्ति सुभद्रा शुरपूजिता सुवासिनी सुना सा विनिद्रा पद्मलोचना विद्या विशालाक्षी ब्रह्मजाया महाफलामूर्तीलग् त्रिगुणा शास्त्रिणी प्रमथिनी शुभदा चर्वात्मबीज निहंत्री चामुंडा चंडिका तथा मुंडकाय प्रहरण धूम्रलोचनमर्दना शर्वेवस्तुता सौम्या नमस्कृता कालरात्रि चवरा बागदेव च वरारोहा वाराही वारिजासना चित्रांबरा त्रिगंधा विभूषिता कांता काम प्रदा वंध्या फल श्वेतासना चतुर चतुरानन साम्राज्य रक्त मध्या निरंजना नील जंगा ब्रह्म विष्णु शिवात्मिका एवं सरस्वतीदेव्यामाष्टोत्तर शतः स्तोत्रम् संपूर्ण इस प्रकार से जो मनुष्य माँ सरस्वती शतनाम स्तोत्र का नित्य ही पाठ करता है माँ सरस्वती उसकी वाणी में विराजमान रहती है उसे अच्छी बुद्धि की प्राप्ति होती है उसकी वाणी प्रखर होती है और विशेषकर विद्यार्थियों को इस सरस्वती अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र का नित्य ही पाठ करना चाहिए या इस स्तोत्र का नित्य ही श्रवण करना चाहिए बोलो सरस्वती मैया की जय